Today I'm going to start lecture number 7 about the active voice and passive voice of past simple tense. It can be known as a past indefinite tense. First of all, according to my promise, I'm going to revise the general rules of making passive voice from the active voice. Number one is we arrive the subject and it is made from the object. And the second one is helping verb. Third one is third form. Fourth one is by, the use of by. Number five, object that is made from the subject of the sentence. So I'm going to tell you about the specific rules about this tense, that is past simple tense. The first one is subject to object and object to subject. This I have already told you with the number one and with the number five, through number five. And number two, helping verb is used. So what are the helping verbs for this specific tense, that is past simple tense? Was and were the helping verb for the passive voice of past simple tense. Was, where the was is used, where was the was is used? Was is used with the he, she, it plus singular name. We use was with he, she, it and any singular name. Number four, were, where, were is used. We use were with I, we, you and they plus plural subjects. We use were with the with all the plural subjects. And number five, when we are going to make negative sentences, we write was not and were not. And to make the questions in past simple tense or passive voice, was and were is used, are used in the very beginning of the sentence. Now I'll tell you about the simple sentences in past simple tense, how we can make passive voice from the active voice. So the rules I have written in a site. I bought two pens. The first sentence is I bought two pens. तो इसका हम किस तरह से करेंगे? आप उनको आपने सामने रख लेना है. सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, लेकिन ऑब्जेक्ट का. तो ऑब्जेक्ट क्या है? टू पेन्स. तो इनको हमने लिखा स्टार्ट पे टू पेन्स. आगे टू पेन्स. अब इसके बाद हम लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब. तो हेल्पिंग वर्ब क्या होते हैं? या तो वर्ज है या फिर वर है. तो यहाँ पे चूंकि टू पेन्स है तो वर आएगा जमा के लिए. Two pens were. अब इसमें ये चूंकि second form है, but in all the passive voices we use the third form of the verb. तो यहाँ हमने ये second है, but third भी इसकी bought ही होती है. तो two pens were bought. Bought. इसके बाद third form का इस्तेमाल हो गया. चौथे number पे हम by का इस्तेमाल करते हैं. Two pens were bought by. इसके बाद हम ऑब्जेक्ट को लिखते हैं, जो कि दरअसल हमने सब्जेक्ट से बनाया होता है. तो बाय आय का जो ऑब्जेक्टिव केस होता है वो होता है मी. तो दिस इज द सेंटेंस, टू पेन्स वर बॉट बाय मी. ये एक्टिव वॉइस है और ये वाला पैसिव वॉइस बन चुका है. उम्मीद है आपको इसकी जरूर समझ आई होगी. द नेक्स्ट सेंटेंस इज ही हेल्प्ड मी, उसने मेरी मदद की. He helped me. इसको हम करते हैं, इसको first of all हम बनाएंगे इसका subject I आ गया. I के बाद helping verb was इस्तेमाल होता है. तो I was. I was के बाद helping verb हो गया. इसके बाद हम third form का इस्तेमाल करेंगे. ये वाली second form है, but ये वाले third form है. ये सेकेंड है, ये थर्ड है, चूंकि सेकेंड और थर्ड सेम होती हैं. तो हेल्प्ड, आई वॉज हेल्प्ड. चौथे नंबर पे हम लिखते हैं बाय. बाय के बाद हम पांचवें नंबर पे ऑब्जेक्ट लिखेंगे, जो कि सब्जेक्ट से बनता है. तो इसका ही का जो ऑब्जेक्टिव केस होता है वो हिम होता है. तो आई वॉज हेल्प्ड बाय हिम. द नेक्स्ट सेंटेंस इज द टीचर पनिश्ड हर. द टीचर पनिश्ड हर. तो अब क्या है? हर. हर को हम सब्जेक्ट बना के लिखेंगे शी, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव केस है, इसका सब्जेक्टिव केस शी होता है. शी. शी के बाद हमने हेल्पिंग वर्ब लिखना है, तो शी वॉज हो गया, शी वॉज. आगे थर्ड फॉर्म पनिश्ड, ये वाली सेकेंड है, दिस इज थर्ड वन, शी वॉज पनिश्ड. चौथे नंबर पे बाय. बाय
और पांचवें नंबर पे सब्जेक्ट का हमने ऑब्जेक्ट बना के लिखना है, तो बाय द टीचर. शी वॉज पनिश्ड बाय द टीचर. शी वॉज पनिश्ड बाय द टीचर. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द फोर्थ वन, बट आई एम नॉट गोइंग. नाउ आई एम मूविंग टूवर्ड्स नेगेटिव सेंटेंसेस. हाउ कैन वी मेक passive voice out of active voice in the in past simple tense, and specifically about the negative sentences. He did not see a line. Zahir hai jab hum, when we are doing active voice of the past simple or the past indefinite tense, we use did as a helping verb while doing the negative. He did not see a line. डिड नॉट आया पास्ट सिंपल के लिए, तो हमने सबसे पहले क्या किया, अलॉइन अलॉइन, इसको सब्जेक्ट बनाया अलॉइन अलॉइन. चूंकि लाइन सिंगुलर है तो इसके लिए हमने वर्स लिखा अलॉइन वर्स. इसके बाद हम थर्ड फॉर्म लिखेंगे सी सी की हम थर्ड फॉर्म लिखेंगे. जाहिर है जब हम नेगेटिव बनाते हैं तो उसमें फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होती है नेगेटिव सेंटेंसेस में पास्ट इंडेफिनेट के. लॉइन वर्स, इसके बाद नॉट भी आएगा चूंकि ये फिक्रा ही नेगेटिव का है. वॉज नॉट सीन, थर्ड फॉर्म हो गई बाय. लॉइन वॉज नॉट सीन बाय किसने, बाय हिम. इसको हमने चेंज करके हिम बना दिया. नंबर टू, अली डिड नॉट ब्रेक द विंडो. अली ने खिड़की नहीं तोड़ी. क्या लिखेंगे हम शुरू में, द विंडो, द विंडो. और डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको एक चीज बता दूं, अगर आपने लगातार ये सारे के सारे लेक्चर्स देख लिए तो आपको इंशाल्लाह जिंदगी भर ये एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस नहीं बोलेंगे. शर्त यह है कि इसको सुने. और हाँ, अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको प्रॉपर उसका जवाब दूंगा. सो द विंडो आ गए, द विंडो आ गया स्टार्ट में. इसके बाद आना है वॉज नॉट, चूंकि ये पैसिव वॉइस है तो वॉज नॉट तो आएगा, नेगेटिव है और नेगेटिव सेंटेंसेस है. द विंडो वॉज नॉट, ब्रेक की जो थर्ड फॉर्म होती है वो ब्रोकन होती है, ब्रोकन. द विंडो वॉज नॉट ब्रोकन. चौदह नंबर पे हमने बाय लिखा, बाय अली, और दी नाम के साथ नहीं लिखा जाता. द विंडो वॉज नॉट ब्रोकन बाय अली. नंबर थ्री, दे डिड नॉट हेल्प मी. दे डिड नॉट हेल्प मी. अब हम क्या करेंगे, इसको हम स्टार्ट पे लिखेंगे, इसको हम सब्जेक्ट बनाएंगे आई. आई के बाद क्या आना है, हेल्पिंग वर्ब वॉज, नेगेटिव है तो नॉट, आई वॉज नॉट. थर्ड फॉर्म क्या है, हेल्प्ड, आई वॉज नॉट हेल्प्ड. चौथे नंबर पे हमने क्या लिखा, बाय. ये साथ साथ आप रूल्स देख सकते हैं. आई वॉज नॉट हेल्प्ड बाय, बाय और दे का हम देम बनाएंगे. दे सब्जेक्टिव केस है तो देम उसका ऑब्जेक्टिव केस है. आई वॉज नॉट हेल्प्ड बाय देम. आई डिड नॉट नो हिम. मैं उसे नहीं जानता था या मैं उसे नहीं जानता. दिस विल बी डन बाय दिस डियर स्टूडेंट्स. ये आपने करना है और अगर आपसे ना बने तो मैं इंशाल्लाह आपकी इसमें हेल्प करूंगा. आई एम गोइंग टू मेक interrogative sentences. Interrogative sentences में हम किस तरह से active voice से passive voice बनाते हैं, तो first sentence is who ate rice. This is active voice. Who ate rice? Who is changed with, by whom? By whom हमने लिखा. By whom के बाद हम लिखेंगे helping verb. हेल्पिंग वर्ब इसमें आएगा वॉज, चूंकि राइस सिंगुलर है तो इसलिए यहां पे हेल्पिंग वर्ब वॉज आएगा. बाय होम वॉज, आगे आ जाएगा राइस. बाय होम वॉज राइस और इसकी थर्ड आ जाएगी ईटन और इसके बाद क्वेश्चन मार्क आ जाएगा. ये बन गया आपका पैसिव वॉइस. दोबारा से, By whom was rice eaten? ठीक है जी. Now,
Did you kill a snake? Did you kill a snake? A snake subject के तौर पे शुरू में आएगा. तो इसमें हम क्या करेंगे? इसमें ये देखा जाएगा कि ये सिंगुलर है, तो इसके लिहाज से सबसे स्टार्ट पे हेल्पिंग वर्ब कौन सा आना है? तो चूंकि ये सिंगुलर है अ स्नेक, तो शुरू में आएगा वॉज अ स्नेक. चूंकि वर्स पहले इस्तेमाल हो चुका है, हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट भी इस्तेमाल हुआ, उसकी तरतीब आगे पीछे होगी चूंकि ये सवाल है. तो इसके बाद हम लिखेंगे थर्ड फॉर्म है किल्ड. वर्स अ स्नेक किल्ड. चौथे नंबर पे हमने लिखा बाय, और पांचवें नंबर पे हमने लिखा यू. इज नॉट चेंज्ड. यू चेंज नहीं होता, सब्जेक्ट हो तो भी यू है, ऑब्जेक्ट हो तो भी यू है. वॉज अ स्नेक किल्ड बाय यू. ये इस तरह से ये हो गया. अब थ्री की तरफ चलते हैं. हाउ डिड यू सॉल्व द सम. आपने सवाल कैसे हल किया? तो द सम सिंगुलर है, तो इसमें क्या होगा? सबसे पहले हम हाउ लिखेंगे. हाउ के बाद हमने लिखना है वॉज, क्योंकि ये सिंगुलर है तो इसके लिहाज से वॉज आएगा. ये उसी तरह ये हाउ वॉज, जब हम क्वेश्चन बना रहे होते हैं तो पहले हम क्वेश्चन वर्ड लिखते हैं, फिर उसके फौरन बाद हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं. तो सेम इज द केस हियर. We are going to write first of all how and after that was. How was? इसके बाद हम लिखेंगे the sum. How was the sum? How was the sum? Third form. Solved. ये solved की third form solved. How was the sum solved by you? पहले भी मैंने बताया कि you का यू ही होता है. Why did he pluck the flowers? उसने फूल क्यों तोड़े हैं? ये आपने खुद करना है और कमेंट्स में इसको लिख देना है. इंशाल्लाह I'll reply you, और अगर आप गलत करेंगे तो मैं उसकी तसही करूंगा. जी डियर स्टूडेंट्स, नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द सेंटेंसेस ऑफ पैसिव वॉइस एंड वी आर going to make them active voice. अब हमने passive voice से active voice बनाने हैं. तो सबसे पहला sentence है हमारे पास eggs were boiled by her. और इस जब आप इस तरह से करेंगे, आप active voice से passive voice बना रहे हैं, आप passive voice से active voice की तरफ जा रहे हैं, तो आपकी इस concept पे पूरी grip हो जाएगी. आपके जो ये जो rules हैं active voice के, passive voice के, आप की पूरी गिरफ्त हो जाएगी इन तमाम रूल्स पे, इन तमाम असूलों पे. तो ये लाजमी कीजिएगा. तो अब हम करते हैं eggs were boiled by her. तो सबसे पहले हमने क्या लिखना है? she लिखा. तो were हमें बता रहा है, eggs were हमें बताता है, और आगे थर्ड फॉर्म है कि ये पास्ट सिंपल टेंस है. पास्ट सिंपल में ही were प्लस थर्ड फॉर्म होती है, तो ये उसका पैसिव वॉइस होता है. तो she के बाद हम क्या लिखेंगे? एक्टिव वॉइस में क्या होता है? सेकेंड फॉर्म हम इस्तेमाल करते हैं, यानी वर्ब की सेकेंड फॉर्म हम उसके सब्जेक्ट के फौरन बाद इस्तेमाल करते हैं. इसकी एस वी ओ शक्ल होती है, यानी एस फॉर सब्जेक्ट है, और ये जो वी है वी फॉर वर्ब है, और ओ फॉर ऑब्जेक्ट है. ये सादा सेंटेंसेस के बनते हैं एस वी ओ, यानी सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट. तो सब्जेक्ट हमने लिखा शी. शी के बाद हमने इसकी सेकेंड फॉर्म लिखी. यहाँ पे थर्ड है, अब यहाँ पे सेकेंड होगी. जिस तरह हम पहले करते थे कि हम सेकेंड फॉर्म को थर्ड बनाते थे, अब हमने थर्ड फॉर्म को सेकेंड बनाना है. शी बॉइल्ड. क्या उबाला उसने? अब ऑब्जेक्ट देख लें, एग्स. She boiled eggs. अब by भी इसमें ख़त्म हो जाएगा. by इसलिए ख़त्म हो जाएगा क्योंकि ये आप passive voice नहीं है. तो आपका जुमला यहाँ तक ही होगा कि she boiled eggs. ठीक है जी. अब next, milk was sold. Milk was sold by her. Sold by her. तो इसमें क्या आएगा? सबसे पहले हम लिखेंगे हर को हमने चेंज करके लिखा. शी सब्जेक्ट बन गया शी. तो अब सेकेंड फॉर्म आएगी, एस के बाद वी आना है. तो शी सोल्ड. सोल्ड उसने बेचा क्या है? द मिल्क. या सिंपल आप मिल्क लिख सकते हैं. बाय तो इसमें ख़त्म हो जाए. ये जो तीसरा जुमला है ये है वर से स्टार्ट हो रहे हैं. ये सवालिया हैं, ये इंटरोगेटिव है. वर द क्लॉथ्स वॉश्ड बाय हर. इसमें हम क्या करेंगे? इसमें हम सबसे पहले इसको देखेंगे.
इसको देखने के बाद हम उसका जो है वो हेल्पिंग वर्ब देखेंगे कि कौन सा आएगा सवाल के लिए। तो ये तो शी होगा, बट शी के लिए पास्ट इंडेफिनिट में कौन सा हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल हो सकता है? तो वो होगा डिड। डिड होगा ना, एक्टिव वॉइस की बात हो रही है। तो डिड, डिड के बाद हमने लिखा शी, डिड शी। इसके बाद डिड चूंकि लिखा है, तो जब डिड सवालिया होता है तो उसकी फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होती है, डिड शी वॉश। और आगे ऑब्जेक्ट क्या आएगा? द क्लॉथ्स। जी, डिड शी वॉश द क्लॉथ्स। और आगे हमने क्वेश्चन मार्क लास्ट में लिखना है। नेक्स्ट वन इज व्हाई वाज आई नॉट इनवाइटेड बाय हिम टू डिनर। फिर दोहरा देता हूं, व्हाई वाज आई नॉट इनवाइटेड बाय हिम टू डिनर। ये आपने करना है और इसको आपने कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। अगर आपको समझ ना आए तो इंशाल्लाह मैं आपकी रहनुमाई जरूर करूंगा। दिस इज द एंड ऑफ द लेक्चर। इफ यू वांट टू ज्वाइन माय जूम क्लास, यू कैन कॉन्टैक्ट मी एट माय व्हाट्सएप नंबर। इंशाल्लाह यू विल लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच यू हैडंट लर्न थ्रू आउट योर लाइफ। अल्लाह ताला आपको बहुत खुश रखे। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।